उबासी संक्रामक क्यों है? विशेषज्ञों ने इस विषय पर बहुत सारे अध्ययन किए हैं और निष्कर्ष निकाला है कि जम्हाई लेने की सबसे आम प्रतिक्रिया किसी व्यक्ति के प्रति सहानुभूति का संकेत है। जैसा कि यह पता चला है, जम्हाई की संक्रामकता के मनोवैज्ञानिक कारण है। ऐसे व्यक्ति को जम्हाई लेते हुए पकड़ना आसान होता है जो दूसरों के साथ संबंध बनाने के लिए अधिक इच्छुक होता है। अन्यथा एक व्यक्ति जितना अधिक मिलनसार होता है, उतनी ही अधिक बार वह सवारी के लिए जम्हाई लेता है। वैसे अदम्य जम्हाई जबड़े की अव्यवस्था का सबसे आम कारण है।